किसान और बड़ा तोता दोनों मिलकर एक बर्फ का घर बनाते हैं। यह किसान दूर दूर से बर्फ को लाते हैं तो तोता भी दूर दूर से बर्फ को लाता है। अब कुछ समय बाद घर बनकर तैयार हो जाता है और फिर किसान और तोता दोनों मजे से घर के अंदर बैठकर आम का जूस पीते हैं। एक दिन जब किसान और तोता घर पर नहीं होते हैं तो यह भालू बर्फ के घर को आग से पिघलाने लगता है और बर्फ के घर को तोड़कर नष्ट कर देता है। जब किसान और तोता यह सब देखते हैं तो रोने लगते हैं। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं की।